जब हम क्रिटिसिज्म पढ़ते हैं डुर्खाइम्स थियरी ऑफ सुसाइड का, सी मेनली जो क्रिटिसिज्म आता है डुर्खाइम्स थियरी ऑफ सुसाइड का वो आता है इंटरप्रेटिव थियरीज से, राइट, माइक्रो इंट्रैक्शनिस्ट थियरीज से क्रिटिसिज्म आता है दिस, बिकॉज डुर्खाइम्स थियरी ऑफ सुसाइड विच इज बेस्ड ऑन पॉजिटिविस्टिक और साइंटिफिक मैथड, राइट, इट इज अ स्ट्रक्चरल थियरी, राइट, ही सेज सोशल डिटरमाइंस द बिहेवियर ऑफ एन इंडिविजुअल, इट इज सुसाइडोजेनिक करंट्स विच आर सोशल फोर्स विद पुश द इंडिविजुअल टूवर्ड सुसाइड, राइट, सो ही कंप्लीटली नेग्लेक्टेड द साइकोलॉजी ऑफ एन इंडिविजुअल, राइट, द मीनिंग्स और मोटिव्स वाई इंडिविजुअल इज कमिटिंग सुसाइड, ही कंप्लीटली निग्लेक्टेड दैट, ही कंप्लीटली निग्लेक्टेड द माइक्रो पर्सपेक्टिव और द बॉटम ऑफ पर्सपेक्टिव और द पर्सपेक्टिव ऑफ एन इंडिविजुअल, राइट, वाई इंडिविजुअल इज हैविंग अ सर्टेन काइंड ऑफ मेंटल मेकअप, राइट, मेंटल यूनिवर्स, सम मेंटल फीलिंग, मेंटल पर्सपेक्टिव, और उसके दिमाग में क्या चल रहा है, राइट, हाउ इज दिस सर्किट इज बिहेविंग, राइट, थॉट सर्किट इज बिहेविंग एंड वाई इज ही कमिटिंग सुसाइड, राइट, इंडिविजुअल के परस्पेक्टिव से ही इज कंप्लीटली निग्लेक्टिंग दैट थॉट, राइट, एंड दैट इज हाउ, राइट, दिस इज वट आई एम सेइंग इज नॉट वट आई हैव रिटन इन बोर्ड, दिस शुड बी योर इंट्रोडक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म ऑफ डुर्खाइम, राइट. नाउ पर्टिकुलर, नाउ आफ्टर दिस इंट्रोडक्शन आई वॉन्ट यू टू mention this point which I have written in board, there is nothing much to explain. The first criticism is an interactionist perspective, right? What is interaction? We have already studied that, right? Refer to non-positivistic methodologies. It is given by Jay Douglas, right? Jay Douglas, he was a sociologist, a micro-sociologist. He says ki there is a tendency to misrepresent the facts of suicide. Why there is a tendency to misrepresent suicide, right? वो बोलते हैं कि in Europe में suicide is considered as a social disgrace, right? Social stigma माना जाता है उसको. So it is condemned, it is considered immoral to commit suicide, it is considered as a mortal sin, right? Therefore a certain sort of stigma it attached to it, right? ना तो उसको रिलीजन का सेंशन है, ना सोसाइटी का सेंशन है, ना किसी भी काइंड ऑफ कलेक्टिव मॉरालिटी का सेंशन है, राइट. नाउ दिस स्टिग्मा और दिस शेमफुल एक्ट ऑफ कमिटिंग सुसाइड, ही सेज इट ब्रिंग्स शेम और डिस्ग्रेस टू द फैमिली और टू द ग्रुप और टू द कलेक्टिविटी, मेनली टू द फैमिली और टू द ग्रुप और कलेक्टिविटी विच एन इंडिविजुअल इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ और इनइंटीग्रल पार्ट ऑफ दैट कलेक्टिविटी, राइट. Now, due to this stigma attached to it, he says there is a tendency to misrepresent, right, to wrongly label the facts or to label suicide as an accidental death or homicide, right. Instead of suicide, it is a tendency among the people, right, to misrepresent these facts or to label suicide as an accidental death, right? Accidentally death hogi, right? For example, drug overdose is a case of accidental death. So similarly, the circumstances, I said when I was dealing with psychological perspective, I said the circumstances as to why individual is committing suicide, these are mysterious circumstances. This is a highly private, personal, individualistic act. You don't know why an individual is committing suicide, right? So there is some kind of mystery that is attached to the suicide. So the investigator has to uncloth or decipher this mystery by investigating the various circumstances in which the suicide was committed, right? So here kya karte hai, jo family hai, right? There is a tendency among family, because the individual is an integral part of the family, there is a tendency among the family to argue, to put forward efforts not to label it as a suicide, rather as an accidental suicide. Or there is a tendency among investigating officers, right? They mainly tend to label suicide as a kind of a homicide, which is considered under various media circumstances, right? Right. So family might be bribing these investigating officers, or family, jo family ke doctors hain, they might also be protecting their clients, right? And not
क्रिएटिंग अ प्रॉपर सर्कमस्टांसिस एज टू वाई इंडिविजुअल किल्ड हिमसेल्फ, राइट. सो ही सेज व्हेन यू ट्राई टू मिसरिप्रेजेंट दिस फैक्ट्स, राइट, व्हेन देर इज एन इंटरवेंशन और एफर्ट टू मिसलेबल और मिसरिप्रेजेंट, डेलिबरेटली मिसलेबल और मिसरिप्रेजेंट दिस फैक्ट्स, राइट, सो द स्टिग्मा विच वॉज अटैच्ड और डिसग्रेस विच वॉज अटैच्ड, राइट, फैमिली सोसाइटी क्या करेंगे, बाकी मेंबर्स क्या कहेंगे कि वाई डिड माई सन, वाई डिड माई फादर, वाई डिड माई वाइफ कमिटेड सुसाइड, देन देर इज अ टेंडेंसी टू मिसरिप्रेजेंट फैक्ट्स, देर इज अ डेलिबरेट इंटेंशन और एफर्ट ऑन पार्ट ऑफ द फैमिली इन विच सुसाइड हैपन टू मिसरिप्रेजेंट इट, बिकॉज क्या कहेंगे, देर इज अ स्टिग्मा और डिसग्रेस दैट इज अटैच टू इट, राइट. सो वंस यू मिसलेबल इट, दिस डिसग्रेस्ड इज रिप्लेस्ड बाई सिंपथी, राइट. Right, the person died under mysterious circumstances, right, there is a this that is an accidental death, and accidental death is the most bizarre kind of situation. It was accidental, it was unexpected, it was not natural, and that is why there will be more sympathy, right. So there is, that is why there is a tendency to misrepresent suicide. Now a very interesting quote which was given by Jay Douglas, Durkheim bhi bolte hain ki jahan integration hoga wahan pe सुसाइड रेट कम होगा, जहाँ पे इंटीग्रेशन हाई होगा वहाँ पे सुसाइड रेट कम होगा. व्हेन इंडिविजुअल इज मोर इंटीग्रेटेड विद इन द फैमिली और विद इन द सोसाइटी देयर, देन वहाँ पे सुसाइड रेट कम होगा. और जहाँ पे इंटीग्रेशन क्या है कम होगा वहाँ सुसाइड रेट ज़्यादा होगा. यहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन करते हैं आपके जे डगलस. ही सेज अ वेल इंटीग्रेटेड पर्सन विद क्लोज फैमिली टाइज is less likely to commit suicide, right? क्योंकि वो well integrated person है. There is a family which is there to ensure that this suicide is mislabeled as accidental death, right? अगर किसी की when someone is not closely related or closely integrated with the family or the broader group, then why would, if they are not closely related, then why would the family be interested in labeling it as a mislabeling it as an accidental death, because that person is anyway not mainly integrated with it. There is a distance, right? There is a separation, so it won't be bringing any stigma to the family, right? So he says a well integrated person with close family ties is less likely to commit suicide, as the family can argue against his death being classified as suicide and instead should be treated as accidental death, right? जहाँ पे integration नहीं हो family में वहाँ पे people will family, जहाँ integration नहीं है वहाँ पे why would the family be interested, right? Because there will be no stigma there, because the member was not a part of the society, integral part of the society or integral part of the family, right? He says that could be the reason why the Durkheim is might be Durkheim's conception of egoistic suicide might be wrong. He says when integration is high, suicide is low. He says this might be the cause because there is a misrepresentation of suicide. Second जो criticism है जो interpretive theorist करते हैं, right, इसी का ही extension है और जे डगलस का भी criticism माना जा सकता है. सी दे क्वेश्चन और जे डगलस questions द रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी. सी वट इज द डिफरेंस बिटवीन रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी ऑफ डाटा, विल बी स्टडिंग इट एंड विल बी डीलिंग विद रिसर्च मेथडोलॉजीज, राइट. Reliability of facts and data or statistics. Since this is misrepresented, right, this is wrongly labeled, right, so there is a tendency to misrepresent, and that is why the entire data or facts or statistics that Durkheim gathered, and based on this statistics he devised a theory, right? So entire theory crumbles, right, because official data, he says, are not unquestionable facts and rather should be treated with caution, right, because facts could be misrepresented, right. Now further developing this, right, जो इंटरप्रेटिव थ्योरिस्ट है, राइट, वी स्टडीड व्हेन वी वर डीलिंग विद नॉन पॉजिटिविस्ट मेथडोलॉजीज. आई विल एडवाइज यू टू रेफर टू बैक टू दोज लेक्चर्स, बिकॉज विदाउट दिस यू वॉन्ट बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस. द मेन क्रक्स इज दे से एवरी एक्शन इज मीनिंगफुल, एवरी एक्शन इज ड्रिवन बाय द पर्सनल मीनिंग्स, राइट. देर इज अ पर्सनल मीनिंग्स द इंडिविजुअल और द एक्टर इज attaching to the action or that particular situation, personal motives or personal desires of an individual, right, personal intentions of an individual. So Inkles and Johnson bolte hain, right, they are interpretive theorists. This is the third criticism. Ye
एक ही मेजर क्रिटिसिज्म है, उसके अलग अलग डिफरेंट सब पार्ट्स, राइट। डुर्खाइम फेल्ड टू टेक इनटू अकाउंट और कंसिडरेशन द मोटिव्स, मीनिंग्स एंड इंटेंशन ऑफ एन इंडिविजुअल बिहाइंड द वेरी एक्ट ऑफ सुसाइड, राइट। दे से एक्सपीरियंस एंड सब्जेक्टिव स्टेट ऑफ माइंड्स ऑफ इंडिविजुअल्स, राइट, द पर्सनल मेंटल यूनिवर्स, द पर्सनल एक्सपीरियंस दैट द इंडिविजुअल वॉज गोइंग थ्रू, द मीनिंग्स और हिज मेंटल यूनिवर्स वॉज नॉट ट्राई टू बी डिसाइफर्ड बाई डुर्खाइम बिकॉज ही वॉज नॉट डीलिंग इट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ वन पर्टिकुलर इंडिविजुअल, ही वॉज डीलिंग इट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द सोशल, राइट, एंड ही इज ऑलवेज गोइंग टू निगलेक्ट द इंडिविजुअल। दिस वॉज Durkheim said at the very outside while devising his theory, right? We looked into that. He criticized it as a psychological fact, right? Now they say ki it completely neglects the experience and subjective state of minds of individual. They say action is meaningful. It is driven by meaning. So this, the very act of killing oneself, the very act of committing suicide, right? Now this action has some meanings, motives or intentions as to why an individual is committing this. And they say ki different individuals attach different meanings, right? So there are could be plethora of meanings, right? There could be multiple meanings, right? Why individuals are committing suicide. So it is not plausible to use quantitative method, right? It is not plausible to use quantitative method. और वो बोलते हैं कि क्वालिटेटिव मेथड शुड बी यूज्ड, राइट, पीपल शुड बी, द रिसर्चर शुड बी कंडक्टिंग इंटरव्यूज, इट इज अ इंटरव्यूज अ क्वालिटेटिव मेथड, द सोशियोलॉजिकल रिसर्चर ही सेज डगलस इंकल्स एंड जॉनसन दे से देखिए दे शुड बी कंडक्टिंग इन डेप्थ इंटरव्यू, दिस इज अ क्वालिटेटिव मेथड, इन डेप्थ इंटरव्यू विद the people who committed the failed attempts of suicide, right? Failed attempts of suicide. You could directly interview that person, right? You could try to understand the mental universe or the reason as to why he was committing suicide. Second, even if the suicide attempt is successful, you could interview the immediate family members, friends or relatives of that particular person who committed suicide and try to get to know more about him, right? Then suicide notes kuch ho piche, you could study that, or you could also try to study the personal behavior, personal diary of an individual, right? That personal diary will be reflecting his thoughts. So these kind of qualitative methods should be used, right? J. Douglas इसी को expand करते हैं Inkles और Johnson को, और वो बोलते हैं कि there could be multiple meanings, right? There could be multiple meanings as to why individual is committing suicide. कुछ meanings, for example, suicide might be an act of revenge, right? Rebellious teenager, right? Who believes that his life is controlled by his parents, and as an act of revenge due to the high intervention of parents within the life of this rebellious teenager, right? As an act of rebellion, as an act of revenge, in order to showcase, right, in order to exact revenge on his parents, right, or similarly wife with husband, husband with wife, right, son with parents, something like this, right? So to exact revenge, a person might be committing suicide. Yeah, it is an act of self punishment, but some person might have a perception that his life is not meaningful, he has not achieved the required expectations that he had from life, his life was not meaningful, plus he did some horrible acts during his life, so as a form of self-punishment he could even end his life, right? Third is escape. Life is challenging, life is burdensome, life is suffocating, right, to individuals, especially in fatalistic society, life is suffocating. To a married woman who is continuously subjected to domestic violence, life is suffocating, right? And there is no escape from it. To individuals who are not able to make big in life, life is challenging, its burdens, they are life is extremely heavy, right? Steve Jobs said ki life will throw bricks in your face. Buddha also said that, right? Life is very challenging. So as an act of liberation from this burden or the suffocation of life, or in order to escape this, the miserable circumstances that the individual is in, right, he might also commit suicide. Then
केस ऑफ फेल्ड सुसाइड माइट बी अ क्राई फॉर हेल्प राइट टू सीक अटेंशन और टू सीक सिंपथी फ्रॉम अदर्स राइट सो देर कुड बी मल्टीपल मीनिंग्स दैट कुड बी अटैच टू दिस द वेरी नोशन ऑफ सुसाइड नाउ आई विल बी टॉकिंग अबाउट द फिनोमिनोलॉजिकल पर्सपेक्टिव सी ऑल इंट्रैक्शनिस्ट फिनोमिनोलॉजिस्ट ऑल दीज आर पार्ट ऑफ द ब्रॉड इंटरप्रेटिव थियरी और माइक्रो थियरीज राइट नाउ विल बी टॉकिंग अबाउट फिनोमिनोलॉजी और इथनोमेथडोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एटकिंसन राइट सी नाउ लेट अस ट्राई टू स्टडी द लास्ट क्रिटिसिजम एंड दिस वॉज द मेजर क्रिटिसिजम ऑफ ड्रुकहाइम्स थियरी बाय जे मैक्सवेल एटकिंसन सी ही वॉज बेसिकली Following the phenomenological school of thought, he was an ethnomethodologist. See what is the difference? See, हमने already non-positivistic methodologies पढ़ चुके हैं. Ethnomethodology is more of a practical kind of thing, right? It is a more of a method of conducting research, right? And it is based on the underlying assumptions, principles, or theories of phenomenology, right? So this is the main difference between ethnomethodology and phenomenology. But ethnomethodology is based on the underlying principles, assumptions, theories, viewpoints of phenomenology, right? Now, J. Maxwell Atkinson, he belongs to this school of thought. Phenomenology hota kya hai? See, it is again difficult for me to again briefly describe what is phenomenology. We have already studied about it in our previous lecture. In previous lectures, right? When we were dealing about non-positivistic methodology, we actually looked into phenomenology theory, right? Phenomenological theory. Now, theory of phenomenology, like for briefly, I can say ki phenomenological theory was propounded by Alfred Schurz, right? In sociology, और उससे भी पहले क्या था? Husserl जो थे, right? Actually, it originated in philosophy. Husserl originated kiya tha. It was adopted, right, in sociology. Aur usko ek sociological perspective diya tha. Wo diya tha Alfred Schurz ne. What is phenomenology? See, phenomenologists bolte hain. They criticize the positivist. Phenomenologists bolte hain ki koi objective world nahi hai, right? There is no objective world. There is no facts or data that you could gather from this world, right? वो बोलते हैं, they are not denying that there is no world, right? If there is a tree, there actually is a tree, right? But what we conceive at it as a tree, that is a mere our interpretation, right? Simple example देता हूँ कि जो भी हमारा natural world है, right? हम अपनी senses के through ही उसको perceive करते हैं, right? Five senses के through perceive करते हैं. Now आफ्टर ये जो डेटा इनपुट होता है राइट ये जो डेटा हम जो परसीव करते हैं देन वी अरेंज दिस डेटा एनालाइज दिस डेटा राइट इट गोज थ्रू द माइंड राइट हमारी कॉन्शियसनेस इसको प्रोसेस करती है माइंड प्रोसेस करती है और इस डेटा जो इनपुट रिसीव कर रही है सेंसेस हमारे एक्सटर्नल वर्ल्ड से इसको ऑर्गेनाइज करती है राइट वंस दिस इज ऑर्गेनाइज हम क्या करते हैं हमारे एक्सटर्नल वर्ल्ड को क्या है टिपीफाई करते हैं राइट लेबल करते हैं क्लासिफाई करते हैं वर्ल्ड को ताकि उसको हम एक मीनिंग दे सकें उसका एक मतलब निकाल सकें राइट नाउ वी लेबल अ ट्री एज ए ट्री वी क्लासिफाई इट एज अ ट्री एंड उसको टिपीफाई करते हैं राइट जो ये जो फिनोमिना हमने एक्सपीरियंस किया इसको हम टिपीफाई करते हैं और इसको हम एक कैटेगरी ऑफ थिंग्स में उसको एक क्लासिफाई करते हैं उसको एक कैटेगरी में डालते हैं बेस्ड ऑन इट्स प्रॉपर्टी दैट वी आर एक्सपीरियंसिंग इट इज अ फिनोमिना दैट वी आर एक्सपीरियंसिंग राइट सो देर इज अ वर्ल्ड आउट देर इज अ नेचुरल वर्ल्ड आउट देयर बट इट इज कंस्ट्रक्टेड बाय अस इट इज कंस्ट्रक्टेड बाय ह्यूमंस राइट बाय टिपिफिकेशंस बाय डिवाइडिंग इट इनटू वेरियस कैटेगरीज फॉर एग्जांपल वन कैटेगरी इज ट्रीज द टाइप ऑफ प्लांट्स दैट इज अ कैटेगरी राइट वी क्लासिफाइड वट इज ट्री वट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ ट्री राइट पार्ट्स ऑफ ट्रीज वी क्लासिफाइड इट बिकॉज वी सॉ द ट्री थ्रू अवर सेंसेज राइट वी फेल्ट द ट्री थ्रू अवर टच We smelled its fragrance through our nose and this sensory data is has no meaning. Rather, इसको input होता है तो ये क्या है mind में और इसका
एक ऑर्डर्ड एनालिसिस किया जाता है, इसको एक ऑर्डर दिया जाता है और इसको क्लासिफाई किया जाता है। और ये जो क्लासिफिकेशन है ये पूरा नेचुरल और हमारा सोशल वर्ल्ड का भी होता है, राइट। तो इस हिसाब से हम उस वर्ल्ड के थ्रू नेविगेट कर सकते हैं, उसको मैनेज कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। दिस इज व्हाट फिनोमेनोलॉजिस्ट से, देयर इज ओनली वन रियलिटी द माइंड। देयर इज अ डिफरेंस, द माइंड द कॉन्शियसनेस और योर गीस्ट, राइट। द वर्ड इज जीस्ट, जर्मन वर्ड, राइट। गाइस्ट भी बोलते हैं, जिस्ट भी बोलते हैं, व्हाट इज द एक्चुअल जर्मन प्रोनाउंसिएशन आई डोंट नो, राइट। नाउ दिस जिस्ट, दिस इज द ओनली रियलिटी, बिकॉज दिस कॉन्शियसनेस, थ्रू दिस कॉन्शियसनेस यू आर क्रिएटिंग दिस वर्ल्ड, राइट। और ये बड़ा ही आपको फिलोसॉफिकल लगता है और इसको आप कहीं ना कहीं एक नॉर्मल आदमी इसको बकवास समझता है, राइट। सी वो बोलते हैं, ये जो टिपिफिकेशन होता है ना वर्ल्ड का, नेचुरल सोशल वर्ल्ड का, इसके थ्रू नॉलेज जनरेट होती है और ये कॉमन सेंसिकल नॉलेज है। ट्री क्या है, राइट, ये ट्री है, इसकी ये प्रॉपर्टीज है, दिस इज कॉमन सेंसिकल नॉलेज, राइट। ये जो हम क्या रियलिटी को सोशली कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, हम खुद कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। नाउ आई गेव टू दिस एग्जाम्पल वाई दे डो नॉट कंसिडर इट एज एन ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड। और यहाँ से जो डेटा और फैक्ट्स है, दे से डेटा एंड फैक्ट्स आर आवर क्रिएशन, द मीनिंग्स दैट वी आर इम्पोजिंग ऑन दिस वर्ल्ड, राइट। द वे वी आर डिस्क्राइबिंग और टिपिफाइंग और क्लासिफाइंग दिस ऑब्जेक्ट्स, वी आर अटैचिंग मीनिंग टू दिस वर्ल्ड। सो द डेटा और फैक्ट्स दैट वी गैदर फ्रॉम देयर, दे हैव नो रेलिवेंस ऑन देयर ओन, दे आर नॉट एब्सोल्युटली ऑब्जेक्टिवली ट्रू, राइट। मैंने एग्जाम्पल भी दिया था आपको, फॉर एग्जाम्पल एलियंस, इफ एलियंस इनहैबिट दिस वर्ल्ड, राइट, would they be classifying this external world in the same manner which we did, right? For example, edible or non-edible को classify करते हैं। तो मैंने उसमें बोला था lecture में कि what if aliens, हम for example arsenic, mercury, these types of metals we considered as toxic, right? For और हम plant और vegetable foods को क्या है, उनको हम क्या करते हैं, edible समझते, right? What if these aliens, उनका जो experience होगा phenomenon का, क्या पता वो जो आर्सेनिक और मरकरी है उसी से वो एनर्जी डिराइव करे, राइट। फॉर देम दे विल बिकम एडिबल मटेरियल, सो दे विल बी क्लासिफाइंग दिस वर्ल्ड इन अ वेरी डिफरेंट मैनर। हम प्लेट्यूज, माउंटेन्स और दीज फीचर्स की बात करते, राइट। व्हाट इफ द पीपल और सम क्रिएचर्स, फॉर एग्जाम्पल आफ्टर थाउजेंड्स ऑफ मिलियंस ऑफ ईयर्स आफ्टर अस, देर माइट बी सम डिफरेंट स्पीसीज विच माइट बी इवॉल्विंग, वट इफ द स्पीसीज उनकी हाइट बहुत ज्यादा हो, 8-8, 10-10, 15-15, 20-30 किलोमीटर उनकी हाइट हो, राइट। सो विल दे बी क्लासिफाइंग प्लेन्स एज प्लेन्स, माउंटेन्स एज माउंटेन्स और प्लेट्यूज एज प्लेट्यूज, राइट। तो पूरा ऑब्जेक्टिफिकेशन और जो टिपिफिकेशन क्लासिफिकेशन चेंज हो जाएगा, राइट। जो मीनिंग है वो चेंज हो जाएगा, बिकॉज मीनिंग जो हम क्लासिफिकेशन करते हैं वो हमारे जो एक्सपीरियंस है उसके थ्रू क्लासिफिकेशन करते हैं। दिस इज द बेसिक, यू कुड से बेसिक थियरी ऑफ फिनोमिनोलॉजी, राइट। तो ये यही बोलते हैं कि सुसाइड क्या है, एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, राइट। इट इज सोशली कंस्ट्रक्शन ऑफ रिया, सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी, राइट। सुसाइड रेट क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं सुसाइड रेट इज अ प्रोडक्ट ऑफ कॉर्नर्स जजमेंट। हमने कॉर्नर एक ऑफिशियल पढ़ा था, राइट, पुलिस डिपार्टमेंट में होता है, वो इन्वेस्टिगेशन को देखता है, राइट, उसको एनालाइज करता है और वेरियस साइंटिफिक एनालिसिस की बेसिस पे वो उसको लेबल करता है वेदर दिस क्लासिफिकेशन, वेदर दिस डेथ कुड बी क्लासिफाइड एज सुसाइड और नॉट, राइट। तो बोलते हैं कि सुसाइड सोशल कंस्ट्रक्ट है और जो सुसाइड रेट इज प्रोडक्ट ऑफ कॉर्नर्स जजमेंट और रिफ्लेक्शन ऑफ कॉर्नर्स डिसीजंस, राइट, राइट। तो वो क्या है, सी सबसे पहले हम एक चीज पढ़ेंगे, सी डेटा हमने देखा था कि देर इज नो ऑब्जेक्टिव एक्सटर्नल वर्ल्ड, दिस डेटा दैट यू से इट इज ऑब्जेक्टिव और एब्सोल्युटली ट्रू, इट इज अ कंस्ट्रक्शन ऑफ ह्यूमन बींग्स द वे वी एक्सपीरियंस दिस वर्ल्ड, राइट। सो डेटा दे से आर ह्यूमन क्रिएशंस एंड डज नॉट हैव एग्जिस्टेंस ऑफ इट्स ओन, राइट। और ये जो डेटा और फैक्ट्स है, ये हम डेटा और फैक्ट्स को, डेटा और फैक्ट्स कैसे, जो हम कॉमन स्टॉक ऑफ नॉलेज जनरेट की है हमने, राइट, जो नेचुरल वर्ल्ड को और सोशल वर्ल्ड को जैसे क्लासीफाई किया है, टिपिफाई किया है, राइट, उसको मतलब सोचा, उसके पीछे मीनिंग्स देखे चीज़ों के पीछे, राइट, उसको समझने की कोशिश करी है, दैट कॉमन स्टॉक ऑफ नॉलेज इज कॉमन सेंस, अल्फ्रेड श्यूर्स बोलते हैं, राइट। तो डेटा जो ये कॉर्नर है, कॉर्नर इज अ पार्ट ऑफ अ सोसाइटी, कॉर्नर इज पार्ट ऑफ दिस वर्ल्ड, राइट। तो जिस हिसाब से कॉर्नर क्या है, ही इज द फर्स्ट इनपुट पॉइंट ऑफ डेटा, द वे इन विच ही इज कैटेगराइजिंग दिस वर्ल्ड, राइट, जिस सोसाइटी का पार्ट है उसके बेसिस पे वो कैटेगराइज करेगा, राइट। सो बेस्ड ऑन दिस कॉमन सेंस ट्रू ऑब्जेक्टिविटी इज इम्पॉसिबल, ट्रूली अपने आप में डेटा ऑब्जेक्टिव नहीं है, राइट।
इसको आप फर्दर समझ में आएगा जब वी विल कमिंग टू एंड ऑफ दिस, राइट? सो दिस कैटेगराइजेशन ऑफ सोशल वर्ल्ड बेस्ड ऑन फैक्ट्स एंड डेटा इज नॉट ऑब्जेक्टिव, इट इज रादर सब्जेक्टिव इन नेचर, इट इज डिपेंडेंट ऑन एक्सपीरियंस, इट इज डिपेंडेंट ऑन अवर गाइस्ट जीस्ट और कॉन्शियसनेस, राइट? ठीक है, ये इतना आपको समझ में आएगा आई होप. नाउ सी व्हाई इज इट ए प्रोडक्ट ऑफ कॉमन सेंसिकल नॉलेज, राइट? तो कॉर्नर इसको क्लासिफाई करने से पहले क्या सोचता है, सी कॉर्नर क्या है, कॉर्नर्स हैव अ कॉमन सेंस थियरी अबाउट द टिपिकल सुसाइड, राइट? हर एक चीज को टिपिफाई किया जाता है, उसके टिपिकल फीचर्स होते हैं, राइट? पहले से ही मैंशन होते हैं दिस इज आर द टिपिकल फीचर्स ऑफ सुसाइड, और जो केस इन टिपिकल फीचर्स को सेटिस्फाई करेगा, राइट, दैट इज टर्म्ड एज सुसाइड, दैट इज विल बी लेबल्ड एज सुसाइड, राइट? ऑलरेडी देर इज अ थियरी, अ कॉमन सेंसिकल थियरी विच इज देयर इन द सोसाइटी द वे इट इज टिपिफाइड सुसाइड, राइट? तो वो टिपिकल फीचर्स कैसे देखेगा, उससे पहले क्या क्वेश्चन करेगा कॉर्नर, व्हाट काइंड ऑफ पर्सन कमिट सुसाइड, राइट? तो उसकी लाइफ हिस्ट्री में जाएगा, फॉर एग्जांपल वेदर देर इज डिस्टर्ब्ड चाइल्डहुड और नॉट, इलनेस और नॉट, देर वॉज एनी प्रोलॉन्ग्ड इलनेस और नॉट, राइट? व्हाट आर इज सोशल और पर्सनल सर्कमस्टेंस, वेदर इज गोइंग टू डिवोर्स, राइट? वेदर इज सफरिंग फ्रॉम वेरियस काइंड ऑफ एंजाइटीज, राइट? उसकी लाइफ हिस्ट्री को पढ़ेगा. सेकंड, ऐसे काइंड ऑफ क्वेश्चंस कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन पूछेगा, राइट? मोड क्या था, राइट? क्या उसने हैंगिंग से किया है या रोड एक्सीडेंट से? तो जनरल परसेप्शन क्या है, सी जो रोड पे जो डेथ होती है उसको एज एन एक्सीडेंट माना जाता है, राइट? दैट इज रोड एक्सीडेंट. और जो हैंगिंग होती है वो जनरली परसीव किया जाता है, इट इज परसीव्ड एज अ सुसाइड. लेकिन आप वेदर यू आर एब्सोल्युटली श्योर अबाउट इट, वेदर यू आर एब्सोल्युटली ट्रू अबाउट इट, राइट? देर इज नो वे. देन डेथ फ्रॉम ड्रग ओवरडोज और ड्राउनिंग, ये भी क्लियर नहीं है वेदर द पर्सन इंटेंशनली ही ड्राउंड और नॉट, वेदर ड्रग ओवरडोज वॉज इंटेंशनल और नॉट, राइट? सो इट इज क्वाइट लेस क्लियर कि उसके पीछे रीजंस क्या हैं, राइट? टिपिकल का मोड क्या है और वहां पे सर्कमस्टांसिस और सिचुएशंस कैसे, देट आर नॉट वेरी क्लियर, राइट? नाउ ऑन द बेसिस क्या है, कॉर्नर क्या करता है, सी कॉर्नर क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन, ये कॉमन सेंसिकल इंफॉर्मेशन ये लेता है, राइट? इसको एक क्लू की तरफ समझता है, और जो कोई भी केस आता है डेथ का, इस कॉमन सेंसिकल नॉलेज के थ्रू प्रोसेस करता है, और उसके बाद ही वो डेथ को सुसाइड सर्टिफिकेट में डालता है. देयरफॉर कॉर्नर रिगार्ड्स दिस इंफॉर्मेशन एज क्लूज वेदर डेथ इज सुसाइड और नॉट, राइट? सो इससे इश्यू क्या आता है, सी नाउ इफ दिस थियरी इज कंसिडर्ड टू बी करेक्ट, इट पोज इज प्रॉब्लम टू डुर्खाइम्स थ्योरी दैट स्टेटिस्टिक्स आर फैक्ट्स, राइट? बिकॉज ऑल दे आर डूइंग इज स्पेलिंग आउट द कॉर्नर्स थियरी अबाउट सुसाइड, राइट? स्टैटिस्टिक्स आर रिफ्लेक्टिंग द कॉमन सेंसिकल नोशंस दैट कॉर्नर इज हैविंग अबाउट सुसाइड. सो मे बी स्टैटिस्टिक्स आर नॉट ऑब्जेक्टिव इन देमसेल्व्स, राइट? दे आर ड्रिवन बाई द अंडरलाइंग सब्जेक्टिव रियलिटी और सब्जेक्टिव अजम्पशंस दैट कॉर्नर हैज अबाउट सुसाइड, राइट? और उसी को ही वो दर्ज करेगा इन डेथ सर्टिफिकेट, राइट? लेबल करेगा उसको सुसाइड. सो दिस इज वट दे आर सेइंग कि ट्रू ऑब्जेक्टिव रियलिटी कुछ भी नहीं है, कॉमन सेंसिकल नॉलेज होती है, और इसी के बेसिस पे हम अपना वर्ल्ड का सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी करते हैं. ऑलरेडी सुसाइड पहले से ही डिफाइंड है, उसके टिपिकल फीचर्स होती हैं, एक टिपिफिकेशन किया गया, उसकी भी एक टिपिकल प्रॉपर्टीज होती है. तो कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी ये डेथ, कोई भी ये एक्ट कमिट करता है और इन टिपिकल फीचर्स को मैच करता है, तो दैट इज लेबल्ड एज सुसाइड, राइट? सो दिस थियरी विच Durkheim claims it to be completely objective based on facts. These facts are based on underlying common sensical notions or assumptions of Korner, right? They are not truly objective in itself, right? So it is completely difficult to determine or to classify something as suicide or not, absolutely gave a true objective theory. It is never possible. Interpreters, only belief in interpretation of reality, right? Interpretation कि हमारा जो experience है उसको हम interpret कर सकते हैं, उसके meanings क्या है, motives क्या है, right? True objective reality is not, right? It doesn't exist, right? So this is the J. Maxwell Atkinson of criticism of society, right? There are other 2-3 criticism which are not very relevant from the examination point of view, right? So now I have concluded this topic of suicide, right? So I tried to cover it in at comprehensive manner or comprehensive way as possible, right, in these 3-4 previous lectures. Now right after this lecture I'll be talking about Durkheim's
perspective on religion, right? It is very interesting. Just like suicide, it is even more interesting than Durkheim's perspective on suicide, right? So we'll be talking about religion, right?